आज का ब्लॉग का शुरुआत बहुत भारी है। ये मेरा बैटरी देखो, गाड़ी पूरा मेरा बंद हो गया। बोलो, ऐसा कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने। अभी बैटरी निकाल के एमरॉन का बैटरी डाल के देखते चालू होता है तो ठीक है। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज राहुल ब्लॉग्स। जैसा कि आपने टाइटल पढ़ा, यस मुझे मेरी डोमिनार का बैटरी रिप्लेस करना पड़ा है। सो क्या हुआ सीन और क्यों मुझे करना पड़ा, और कुछ ऐसे टिप्स जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मेरी गाड़ी ऑलमोस्ट 2 साल से 2 महीने हो गई थी, यानी कि 22 मंथ्स। और मैं गया था कोहली सर के साथ में उनके राइडिंग गियर्स एंड थोड़ा बहुत स्टफ लेने के लिए। प्लान है आज दोनों के लिए हेलमेट लेना है, इनकी वाइफ और अपने कोहली सर के लिए। और उसके बाद में जैसे जैसे होता रहेगा वैसे वैसे लेते रहेंगे। वैसे डोंबिवली से ऐरोली रूम विद सचिन एंड किरण के इधर हम लोग थोड़ी बहुत शॉपिंग कर रहे थे, और जैसे ही हम लोग बाहर निकले, गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश की तो गाड़ी का लाइट्स ऑन हो गया, हॉर्न नहीं चल रहा था और बैटरी का इशू था, स्टार्ट नहीं हो रहा था गाड़ी। तो आई इंस्टेंटली अंडरस्टूड कि इट्स अ बैटरी इशू। फॉर्चुनेटली जस्ट 2 दुकान छोड़ के एक बैटरी का ही शॉप था, तो हम लोगों ने पहले धक्का मारा। विद इन 5 मिनट समझ गए कि गाड़ी का कुछ नहीं हो सकता है, उसको धक्का मार के सिर्फ चालू होगा वो, लेकिन एक बार के लिए होगा और बैटरी थोड़ा बहुत चार्जिंग पकड़ेगा। अल्टीमेटली हमने बैटरी चेक करवाया एंड उधर पता चला कि बैटरी जो है वो अपना पावर लेना अभी बंद कर चुका है, यानी कि वो कुछ दिनों का मेहमान है, तो उसको हम लोग ने रिप्लेस कर दिया। बाइक के साथ में स्टॉक बैटरी आया था, वो था एक्साइड का, और अभी मैंने डलवाया है एमेरॉन का बैटरी। नॉर्मली 2 साल के आसपास आपकी जो बैटरी है वो खत्म हो जाएगी। बहुत रेयर केस रहेगा कि किसी का 3 साल 4 साल चल जाएगा, बट अदरवाइज 2 साल इज द लिमिट कि वहां पे आपको बैटरी का इशू देखने को मिलेगा। पहला जो टिप है वो है कि यार जब भी आप अपनी बाइक दिन में फर्स्ट टाइम चालू करते हो तो एटलीस्ट अपनी गाड़ी को 30 सेकंड तो दो, यानी कि 1 मिनट तो बहुत दूर की बात है। अब इलेक्ट्रॉनिक्स को एक मौका मिले कि एटलीस्ट वो स्टार्ट हो जाए। चार्जर हम लोग लगाते हैं, एक्स्ट्रा लाइट लगाते हैं, बहुत लोग फ्लैशर भी लगाते हैं। एंड इलेक्ट्रॉनिक्स जब भी आप अपनी बाइक पर इंस्टॉल कर रहे हैं, इस चीज का आपको खास ध्यान रखना है कि वो आपकी बैटरी के साथ में डायरेक्ट कनेक्ट नहीं करना है। गाड़ी बंद करने के बाद भी वो अपना बैटरी को ड्रेन करेगा, और आपने गाड़ी स्टार्ट नहीं की है, इंजन ऑन नहीं है बट गाड़ी ऑन है, तो ऐसे मौके में आपका बैटरी जो है वो जल्दी से ड्रेन करने का चालू हो जाएगा। एग्जाम्पल, आप एक्स्ट्रा लाइट लगाते हो तो बहुत लोग मैं देखता हूँ एक्स्ट्रा लाइट में खर्चा करने के टाइम पे वो लोग उसका जो वायरिंग है वो लेने के लिए जाते ही नहीं है। बहुत मतलब वायरिंग में पैसा बच जाए बस कुछ ना कुछ करके जुगाड़ू वायरर लगाते, जो कि एब्सोल्युटली गलत है। जुगाड़ चलता है भाई, लेकिन वो एड भी देखा है ना आपने कि जुगाड़ जुगाड़ तक ही चलता है, उसके बाद में आपको थोड़ा जो है इन्वेस्ट करना पड़ता है। और वायरिंग एक ऐसी चीज है ना गाइस, अगर आप परफेक्टली इन्वेस्ट करोगे, थोड़ा सा एक्सपेंसिव तभी पड़ता है, बट इन द फ्यूचर लॉन्ग वाइल में वो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होता है। क्योंकि ऐसा बोल सकते हैं कि मेरे पास जो मेरा लाइटिंग का वायरिंग है, अगर मैं बाइक चेंज भी करते जाऊँ तो मैं सेम वायरिंग को यूज कर सकता हूँ, बिकॉज इट्स अ फ्यूज सिस्टम प्लस द वायरिंग इज वेरी वेरी थिक। मुझे पता है कि हम लोग रोज एक ऐसे सिटी में हम लोग ट्रैवल करते हैं जो मोस्टली ट्रैफिक से भरा हुआ है, और आपका काफी टाइम जो है वो गाड़ी स्टॉप एंड गो में ही ज्यादा टाइम चला जाता है। यानी कि अपन ट्रैफिक में रुकते हैं 10 मिनट 15 मिनट, हैवी ट्रैफिक, इस टाइम पे क्या होता है ना, हम लोग कितनी बार गाड़ी सिर्फ ऑन करके छोड़ देते हैं, इंजन बंद करके रखते हैं कि यार जैसे ही जब सिग्नल आएगा तब हम निकल जाएंगे। वो सिग्नल लंबा है, अगर वो ट्रैफिक जैम एक हॉल्ट पे है, ट्राई करो पूरा गाड़ी बंद कर दो। ऐसे ही आपकी गाड़ी अराउंड 2 साल तक पहुंचती है, यानी कि 2 साल हो या ऑलमोस्ट 2 साल तक पहुंचती है। एक बार अपनी बैटरी को चार्ज करवा लो, फुल चार्ज करवा लो प्रॉपरली किसी शॉप में जाके, या अगर आपको कोई DIY वीडियोस पता है, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस आ जाते हैं, आप अगर वो देखोगे तो उसमें से आप अपनी बैटरी को फुल चार्ज कर लो। इतना सारा झमेला मत करो, रिप्लेस द बैटरी, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता है, आप बैटरी रिप्लेस कर लो, सबसे बेस्ट चीज है। योर बाइक विल बिकम इनडायरेक्टली मोर रिलायबल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करना, कमेंट में मुझे बताना कि आपका बैटरी कितना टिका है, और कोई टिप्स एंड सजेशंस रहेगा तो डेफिनेटली कमेंट में डालना। मैं हमेशा कमेंट्स का रिप्लाई देता रहता हूँ। नए हो मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब जरूर करना, मैं ऐसे वीडियोस लेके आता रहता हूँ। एक चीज मुझे बताना गाइस कि आपको हफ्ते में कितने वीडियोस चाहिए, डेली व्लॉगिंग चाहिए या 2 दिन में एक बार चाहिए या 3 दिन में एक बार चाहिए, मुझे एक बार जानना है, सो दैट आई कैन Así que me gusta. load